एक भयानक टाइगर जू से भागकर आपके घर घुस आता है, लेकिन ये बेचारा नहीं जानता कि आपने दो तगड़े पिटबुल्स पाल रखे हैं जो सिर्फ पालतू नहीं पूरे राक्षस हैं। तो क्या ये दो पिटबुल्स टाइगर को भगा पाएंगे? सबसे पहले पिटबुल सपोर्टर एक लाइक और सब्सक्राइब करो। टाइगर के पास है 1000 PSI तक की बाइट फोर्स, लंबी बॉडी, तेज रफ्तार और ऐसे पंजे की एक बार में चीर के रखते। लेकिन पिटबुल्स के पास है बिजली जैसी स्पीड और अनस्टॉपेबल ग्रिप। ये पिटबुल अपनी 235 PSI की बाइट फोर्स और फुर्ती से टाइगर की हवा टाइट कर देंगे। लेकिन क्या अगर ये फाइट जंगल में हो रही हो तो पिटबुल टाइगर को हरा सकते हैं? कमेंट करो।